हेलो एवरीवन। सो गाइस आज की वीडियो काफ़ी एक्सपेंसिव होने वाला है। तो गाइस आज की वीडियो में हम जो डिस्कस करेंगे बॉम्बे हाई कोर्ट के एक्सपेक्टेड कट ऑफ एंड सेफ स्कोर को लेके। तो गाइस इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट गाइडेंस और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं और साथ में गाइस यहाँ पे जो भी कैंडिडेट लोगों के छोटे मोटे इशू हैं सारे इशू को सोल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे गाइस अगर मैं आपको बता दूँ तो आज जो है मैं जो डिस्कस करूँगा इस वीडियो में सिलेक्शन प्रोसेस को लेके और सिलेक्शन प्रोसेस को लेके हम डिस्कस करेंगे और साथ में यहाँ पे गाइस एग्जाम स्ट्रेटजी विद पैटर्न को लेके हम डिस्कस करेंगे और जो भी बिगनर कैंडिडेट है उनके लिए भी गाइडेंस हो जाएगा। साथ में एग्जाम लेआउट के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ में गाइस फाइनल फाइनल कट ऑफ और बट एक्सपेक्टेड कट ऑफ दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ में बेस्ट स्ट्रेटजी के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी कि गाइस अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेते हैं तो आपको दूसरी वीडियो देखने की कोई नीड नहीं पड़ेगी। मैं जो बात कर रहा हूँ बॉम्बे हाई कोर्ट के लिए मैं बात कर रहा हूँ BHC के लिए। तो वीडियो कंप्लीट वॉच करिएगा, जो भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ में चैनल को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा क्योंकि इस पे इंडिया के A to Z जॉब से रिलेटेड आपको ट्रेंडिंग और लेटेस्ट अपडेट बेसिकली इसी चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम आपको जो है एल्गोरिदम फॉर्मूला के अकॉर्डिंग से हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे एक फिगर के माध्यम से, जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो अगर गाइस यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले बॉम्बे हाई कोर्ट BHC में अगर वैकेंसी कितनी थी इसको देख लेते हैं। जो वैकेंसी थी आपकी वो थी आपका 1382 और उसके बाद एग्जाम आपका कंडक्ट हुआ था। एग्जाम कंडक्ट आपका हुआ था, कब हुआ था, कितना दिन हो गया आज एग्जाम हुए, आज 26 अप्रैल को एग्जाम जो कंडक्ट हुआ था 26 अप्रैल को, यानी कि आज को लेके 3 दिन हो गया। यानी कि डेटा को डिकोड होने में, सर्वे का डेटा डिकोड करने में मेरे को 2.5 दिन का टाइम लग गया। ओके, तब मैं आज जो है डेटा आप लोगों को दे पा रहा हूँ क्योंकि देखिए कमेंट तो बेसिकली पहले से आ रहे हैं हमारे पास। कमेंट की इतना है, इसके बारे में बताइए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बारे में बताइए, लेकिन एग्जैक्ट में ऐसे हवा हवाई में बात नहीं करता जब तक हमारे पास कोई प्रूफ नहीं हो जाता है। एग्जैक्टली अब यहाँ पे जो कैंडिडेट सोच पड़े हैं कि जॉब कहाँ पे करना पड़ेगा। भाई अगर आप मुंबई से हो ना तो आपको मुंबई में ही जॉब लोकेशन रहेगा, आपको आउट ऑफ स्टेट में जाने की कोई नीड नहीं होती है। ये जो जॉब है ना स्टेट लेवल की जॉब है। ओके, स्टेट लेवल की जॉब है। ये हुआ। अगर गाइस यहाँ पर अगर बात करें तो इसका जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ और फाइनल कट ऑफ में जमीन और आसमान इतना डिफरेंस है। अगर आप एक्सपेक्टेड कट ऑफ की क्राइटेरिया को अगर कंप्लीट कर लेते हैं ना, अगर फाइनल के कंप्लीट नहीं कर पाते हैं तो आपको फाइनली डिसक्वालीफाइड कर दिया जाएगा। ये पॉइंट आपको कोई नहीं बताता होगा। अब 5-6 कैंडिडेट लोगों ने आज के डेट में भी, और उसके बाद तो उधर तो आपका जो सैकड़ों कमेंट तो है ही इसके सिलेक्शन प्रोसेस को लेके। तो हम आपको सिंपल तरीके से बताएंगे का सिलेक्शन प्रोसेस किसके लिए है, मुंबई हाई कोर्ट के लिए। अब इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। अब आपका रिटेन एग्जाम हो गया, फिर आपका टाइपिंग टेस्ट हो गया, यहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट हो गया। अब जो आपकी कट ऑफ आएगी टाइपिंग टेस्ट के लिए आएगी। फिर आपका इंटरव्यू आपका हो गया, इसको हम वाइवा भी बोल सकते हैं। ओके, 3 स्टेज हो गया। अब तीनों स्टेज में अब इसके हर चीज को फंडामेंटल को जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। अब तीनों स्टेज का रूल देखिए। इसमें आपका CBT एग्जाम तो होता है नहीं,
ये आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला एग्जाम होगा, ठीक। और उसके साथ इसमें जो है 90 मार्क्स, OMR वाला इसको बोल सकते हैं, 90 मार्क्स आपका हो गया। और इसमें जो ड्यूरेशन 1 आवर देखने को मिलता है, ड्यूरेशन 1 आवर मिलता है, इसमें 90 मार्क्स आपको देखने को मिलते हैं। ये पॉइंट आपका क्लियर हुआ। अब टाइपिंग टेस्ट को देख लेते हैं। अब इसमें जो टाइपिंग होगा सबसे ज्यादा इशू कैंडिडेट लोगों को हिंदी में टाइपिंग होगा या इंग्लिश में टाइपिंग होगा। तो मैं बता दूं कि इसमें जो टाइपिंग आपकी होगी वो इंग्लिश में टाइपिंग होगी, और साथ में एक कितने नंबर का होगा, वो 90 मार्क्स का होगा। यानी कि आप अगर सोच रहे हैं कि टाइपिंग टेस्ट इसमें जो है क्वालिफाई ऑफ नेचर होता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका क्वालिफाई ऑफ नेचर होता है, क्योंकि ये जो सपोर्ट करेगा वो फाइनल मेरिट में सपोर्ट करेगा। अब देखिए, जो रिटेन एग्जाम 90 मार्क्स के हो गए, टाइपिंग टेस्ट 20 मार्क्स के हो गए, यानी कि 20 नंबर के हो गए। अब इंटरव्यू, आप सोच रहे इंटरव्यू क्वालिफाई ऑफ नेचर होगा, नहीं भाई, ये भी जो है क्वालिफाई ऑफ नेचर भी नहीं है। इंटरव्यू, इंटरव्यू में देखिए क्या होगा, आपकी पर्सनालिटी चेक की जाएगी, और साथ में आपकी कम्युनिकेशन को लेवल को चेक किया जाएगा कि आपको बोलने का सिविलाइजेशन है कि नहीं है, किस पे से बोलना चाहिए, किस पे से नहीं। तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आपके कम्युनिकेशन को देखा जाता है, और कम्युनिकेशन के बारे में आपको वहां पर प्रेजेंट करना पड़ेगा। और इसके जो स्कोर डिसाइड किए गए हैं वो आपका 40 मार्क्स, यानी कि 40 नंबर आपका डिसाइड किए गए हैं। तो यानी कि गाइस यहाँ पर अगर बात करें तो आपका रिटेन एग्जाम प्लस टाइपिंग टेस्ट प्लस वाइवा इंटरव्यू, अगर इसका अगर डिस्कस करें तो आपका रिटेन एग्जाम कितने का था, 90 का था। टाइपिंग टेस्ट कितने का था, 20 का था। और इंटरव्यू कितने का था, वो आपका 40 का था। यानी कि टोटल मिलाकर आपको 150 स्कोर आपका हो गया। लेकिन गाइस यहाँ पे इस चीज को देखिए कि जो फाइनल आपकी मेरिट बनेगी, फाइनल मेरिट इतना स्कोर पे आपकी फाइनल मेरिट इसमें बनेगी, यानी कि 150 मार्क्स पर। और जो आप टाइपिंग के लिए एलिजिबल होंगे, जो आपकी कट ऑफ रहेगी, इसके लिए आपको मैं कट ऑफ भी दिखा देता हूं। जो आप टाइपिंग के लिए एलिजिबल होंगे, तो इसकी जो कट ऑफ रहेगी यूआर के लिए, ओबीसी के लिए, एससी एंड एसटी के लिए क्या क्या रखा गया है। तो यूआर का अगर आपके स्कोर 65 से 68 है, कितने में से, आउट ऑफ 90 में से, तो बेसिकली आप जो है सेफ हैं। अगर यहीं ओबीसी का 62 से आपका 67 के बीच में अगर आपके स्कोर बनते हैं, तो एग्जैक्टली आप जो है सेफ हैं। और यहीं एससी और एसटी की बात करें तो जिसमें 55 से 63 के बीच में अगर आपके स्कोर बनते हैं, तो आप इस पोस्ट के लिए एग्जैक्टली एलिजिबल हैं, यानी कि टाइपिंग के लिए आप कर एलिजिबल हैं। ओके, तो गाइस आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। तो फाइनली ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। और गाइस इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत ही सारा एनालिसिस करना पड़ा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ओके, तो साथ में टेलीग्राम से जरूर जुड़े, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। हम गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट, थैंक यू सो मच।